نستعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العلي العظيم ہے مجھے نسبت حبیب کبریا کے نام سے ہے مجھے نسبت حبیب کبریا کے نام سے مجھ کو پہچانو غلام مصطفیٰ کے نام سے مجھ کو پہچانو غلام مصطفیٰ کے نام سے حضرت صدیق کی عظمت کو وہ سمجھیں گے کیا. آپ تو ماشاءاللہ سمجھ رہے ہیں اور پرجوش, لیکن وہ بھی تو ہیں کچھ. حضرت صدیق کی عظمت کو وہ سمجھیں گے کیا, کچھ تعلق ہی نہیں جن کو وفا کے نام سے, کچھ تعلق ہی نہیں جن کو وفا کے نام سے. کانپتے ہیں آج بھی کفار کے سینوں میں دل, کانپتے ہیں آج بھی کفار کے سینوں میں دل, حضرت فاروق جیسے سورما کے نام سے. یہ خالی شعر نہیں ہے, حقیقت ہے. کانپتے ہیں آج بھی کفار کے سینوں میں دل, حضرت فاروق جیسے سورما کے نام سے. دیکھ کر عثمان کو ڈھکلی پنڈلیاں سرکار نے, دیکھ کر عثمان کو ڈھکلی پنڈلیاں سرکار نے, تھی حیا کو بھی حیا اس با حیا کے نام سے, تھی حیا کو بھی حیا اس با حیا کے نام سے. مرحب و انتر کا وہ انجام نخوت دیکھ کر, مرحب و انتر کا وہ انجام نخوت دیکھ کر, آج تک لرزا ہے باطل مرتضی کے نام سے, آج تک لرزا ہے باطل مرتضی کے نام سے. حضرات علماء کرام, معزز و محترم سامعین, بزرگو دوستو, نوجوان دینی و ایمانی بھائیو, بارش کے اس موسم میں آپ حضرات کا ڈٹے رہنا یہ بڑی ہمت کا بھی کام ہے, اور یہ خود اپنی جگہ امام الانبیاء تاجدار مدینہ عبداللہ کے لال حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور ان کے جانثار, ان کے فداکار, ان کے سچے اور سند یافتہ عشاق یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سے محبت و عقیدت کی دلیل بھی ہے. انشاءاللہ العزیز یہ محبت, یہ عظمت, یہ تعلق ہمیں دنیا میں بھی عزت دلائے گا اور آخرت میں بھی ہمارے کام آئے گا. یہ جلسہ سیرت النبی و سیرت صحابہ رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کافی عرصے سے منعقد ہو رہا ہے, اگرچہ بچہ کمیٹی کے زیر انتظام, لیکن یہ خود جلسہ بوڑھا ہو گیا ہے اپنی عمر کے اعتبار. آپ حضرات, کیونکہ میں قریب 10-12 سال پہلے کئی مرتبہ آ چکا ہوں, لیکن 12-13 سال پہلے آیا تھا, تب میں جوان تھا, بدھیڑوں سے بھی آگے میں بڑھ گیا, تو ظاہر بات ہے جو لوگ اس کے بانی ہوں گے وہ اب بچے نہیں ہوں گے, لیکن ان کے عزم, ان کے حوصلے آج بھی جوان ہیں, اور انشاءاللہ ان کے اور ان کی نسلوں کے اور آنے والی قیامت تک کی نسلوں کے عزائم اسی طرح جوان رہیں گے, اور اسی حوصلے اور اسی امنگوں کے ساتھ انشاءاللہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت اور صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی سیرت ہم عزم و حوصلے سے سنیں گے بھی, اور ان کے کردار کو اپنی زندگی میں اتاریں گے, سجائیں گے اور بسائیں گے. ہم سب کے مخدوم, ہم سب کے مربی حضرت مولانا متین الحق صاحب نور اللہ مرقدہ
इन इजलास के रूहे रवा रहा करते थे। अल्लाह तबारक व ताला उनको गरीक रहमत फरमाए और उनके जानशीन मौना अमीनुल हक साहब अब्दुल्ला कासमी दामद बरकात उनको अल्लाह ताला उनके मिशन की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए और हम सबको उनके साथ इस मिशन को पहचानने और शाना बशाना पूरी हिम्मत और हौसले के साथ काम करने की सआदत मैसर फरमाए। अभी आप हजरात ने दो बच्चों की दस्तारबंदी भी देखी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत का ये जलसा है। कुरान से और नबी की सीरत से भी बड़ा मजबूत ताल्लुक। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुरान नातिक हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बोलता हुआ कुरान है। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया था ना, काना खुलुकुहु अल-कुरान। मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अखलाक को अगर देखना है तो कुरान देखो। अल्हम्दुलिल्लाह इन बच्चों ने कुरान मुकम्मल किया। अल्लाह तबारक व ताला इन बच्चों को बेहतरीन हाफिज, बेहतरीन आलिम बनाए, अपने दीन की खिदमत के लिए कबूल फरमाए। इनके वालदैन, इनके असातिज़ा, इनके रिश्तेदारों और तमाम अहले ताल्लुक के लिए इनको कबूल फरमाए। हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक इरशाद जहन में आया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने आसमान व ज़मीन की तख्लीक से 1000 साल पहले, कोई इस मजमे में ऐसा नहीं है जो सही बता सके कि आसमान व ज़मीन की तख्लीक कब हुई, और ये मजमा नहीं, कोई नहीं बता सकता सही वक्त। आसमान और जमीन की तखलीक की बात नहीं हो रही है, आसमान और जमीन की तखलीक से भी 1000 साल पहले अल्लाह तबारक व ताला ने फरिश्तों के दरमियान सूरह ताहा और सूरह यासीन की तिलावत फरमाई। अल्लाह ने, खालिके कायनात ने, मालिके अर्जो समावात ने, रब्बे जुलजलाल ने, जिसका ये कलाम है, खुद उसने फरिश्तों जैसी मासूम मुकद्दस जमात के दरमियान 1000 साल पहले आसमान और जमीन की तखलीक से सूरह यासीन और सूरह ताहा की तिलावत फरमाई। ताहा भी नबी का लकब और नबी का नाम, और यासीन भी नबी का नाम। यासीन की तिलावत और ताहा की तिलावत, अल्लाह फरमा रहा यासीन नबी का नाम, नबी को मुखातब। वल कुरान हकीम, कसम है कुरान मजीद की, कुरान हकीम की, इन्नका लमिनल मुरसलीन, बेशक आप रसूलों में से हैं। अंदाजा कीजिएगा, अल्हम्दुलिल्लाह आप हजरात बहुत समझदार लोग हैं। कुरान का अंदाज देखिए, इन्नका लमिनल मुरसलीन, ए पैगंबर आप रसूलों में से हैं। आप किसको कहा जाता है? अगर बात करते हुए हम कहें आप, तो आपका मतलब क्या, आप मौजूद हैं? आसमान और जमीन की तखलीक से 1000 साल पहले, जब न आदम है, न आदम की औलाद है, न ये आसमान है, न ये जमीन है, न ये सूरज है, न ये चांद है, कुछ नहीं है। अल्लाह अपने मुकर्रब फरिश्तों के दरमियान अपने कलाम की दो मखसूस सूरतें सूरह यासीन और सूरह ताहा की तिलावत फरमा रहे हैं, और दोनों का शुरुआत में जो नाम है वो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम है। अल्लाह अपने हबीब को मुखातब कर रहा है और कह रहा है, वल कुरानिल हकीम, कुरान हकीम की कसम, इन्नका लमिनल मुरसलीन, आप रसूलों में। क्या मालूम हुआ? मालूम ये हुआ कि अल्लाह तबारक व ताला ने किसी मखसूस शक्ल में अपने हबीब, अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को वहां पर बिठाया और सुनने वालों का सरदार बताया और सुनने वालों के दरमियान आपकी अजमत के इजहार के लिए तिलावत फरमाई और मुखातब किया, इन्नका लमिनल मुरसलीन, आप रसूलों में से। जबकि कोई चीज नहीं है, आसमान और जमीन भी नहीं। जब अल्लाह ने ये फरमाया तो हमारा अकीदा जो बना वो ये कि कौनैन की तखलीक का मौला तू सबब है, कौनैन की तखलीक का मौला तू सबब है। इस्लाम का मफहूम
तेरे दर का अदब है, इस्लाम का मफहूम तेरे दर का अदब है। ताहा से आया है तेरी सीरत का कसीदा, ताहा से आया है तेरी सीरत का कसीदा। कुरान में यासीन तेरा नाम लकब है, कुरान में यासीन तेरा नाम लकब है। वल फजर का मतलब तेरे चेहरे की तिलावत, वल फजर का मतलब तेरे चेहरे की तिलावत। वल लैल तो मौला तेरी जुल्फों का लकब है, वल लैल तो मौला तेरी जुल्फों का लकब है। फरिश्तों ने जब सूरह ताहा और सूरह यासीन की तिलावत सुनी तो उन्होंने जो दुआ दी और जो बात कही वो बात आज इन बच्चों के लिए भी सादिका रही। फरिश्तों ने सुना तो क्या कहा, तूबा लि उम्मतिन यंजिलु हादा अलैहा। किस कदर खुश नसीब वो कौम होगी, किस कदर नसीबे की बुलंद वो जमात होगी, वो उम्मत होगी जिस उम्मत पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते और वसीले से ये कुरान नाजिल होगा। وَتُوبَى لِأَجْوَافٍ تَحْمِلُ هَذَا اور کس قدر خوش نصیب ہوں گے وہ سینے جن سینوں میں اللہ اپنے اس کلام کی حفاظت فرمائے گا۔ وَتُوبَى لِأَلْسِنَةٍ تَتَكَلَّمُ بِهَذَا اور کس قدر خوش نصیب ہوں گی وہ زبانیں جو زبان اپنی جو زبانیں اس قرآن کی تلاوت فرمائیں گے۔ میرے عزیزو میرے بھائیو، یہ قرآن ہے اور اس قرآن کا نبی سے یہ تعلق ہے۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، اے پیغمبر ہم نے آپ کو سارے عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ یہ قرآن ہمیں ملا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے۔ اچھا ایک بات اور میرے ذہن میں آگئی آپ کے سامنے، آگے بڑھنے سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے سلسلے مجھے دو ایک باتیں خصوصی عرض کرنی ہیں۔ ان سے پہلے اب جو بات آگئی تو ایک بات آپ کے سامنے رکھوں۔ آپ کے ذہن میں یہ سوال آ سکتا ہے اور ہمارے برادران وطن کے بھی ذہن میں آ سکتی ہے بات، اللہ نے اپنے کلام میں فرمایا کہ ہم نے آپ کو جہانوں کے لیے رحمت بنایا، خالی مسلمانوں کے لیے نہیں، خالی مسلمانوں کے لیے نہیں، خالی انسانوں کے لیے نہیں، خالی اس دنیا کے لیے نہیں، بلکہ سارے جہانوں کے لیے رحمت بنایا۔ ارے بنایا کی نہیں بنایا؟ یہ جو مائک ہے میرے آقا اس کے لیے بھی رحمت ہے، ہمارے سمجھ میں آئے یا نہ آئے۔ یہ جو آسمان زمین، یہ جو بے جان چیزیں ہیں، یہ جو بے جان چیزیں ان سب کے لیے رحمت ہے، ہمارے سمجھ میں آئے یا نہ آئے۔ ارے سمجھ میں آنا ضروری ہے، بات سمجھ میں آ سکتی ہے، ایک ایک مثال سے آپ کے سمجھ میں آ جائے گی کہ ہمارے سمجھ میں آئے تو رحمت ہے، نہ سمجھ میں آئے تو رحمت ہے۔ ایک مثال دوں آپ، امام الانبیاء تاجدار مدینہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب مسجد نبوی میں ممبر نہیں بنا تھا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خطبہ جب دیتے تھے تو کھجور کے ایک تنے سے ٹیک لگاتے تھے۔ یہ بخاری کی روایت ہے، کچی پکی بات تھی، کھجور کے تنے سے ٹیک لگاتے تھے۔ اب بتائیے ہماری اور آپ کی نگاہ میں کھجور کا تنہ بے جان ہے کی نہیں ہے؟ ارے ہے کی نہیں ہے؟ لیکن دیکھو نبی کی رحمت دیکھو اور نبی سے اس کا تعلق دیکھو اور نبی کی رحمت، نبی کی شفقت محسوس کرنا دیکھو۔ ہمارے سمجھ میں آئے تو اور ہمارے سمجھ میں نہ آئے تو۔ یہ تو واقعہ صحابہ کے درمیان میں ظاہر ہو گیا اس لیے روایت ہو گئی اور ہم تک پہنچ گئی، ورنہ ایسے پچاسوں معاملات جو لوگ ہیں وہ محسوس کرتے ہیں، ہماری نگاہوں میں وہ بے جان ہیں، لیکن مدنی آقا تاجدار مدینہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کو محسوس کرتے ہیں اور رحمت سے فیضیاب ہوتے ہیں۔ کھجور کے بے جان تنے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر خطبہ دیتے تھے۔ جب ممبر بن گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ممبر پر تشریف لیا، بخاری کی روایت ہے، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب الی جذع، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کھجور کے تنے سے ٹیک لگا کر خطبہ دیتے تھے۔ فلما اتخذ المنبر تحول الیہ، جب منبر بن گیا تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم منبر پر تشریف لے آئے۔ پھر کیا ہوا؟ آگے روایت ہے، فحن الجزع، وہ کھجور کا بے جان تنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فرقت
और आपकी जुदाई को बर्दाश्त नहीं कर पाया और रोने लगा, और रोने भी कैसे लगा, रिवायात में उसके रोने की कैफियत आई है, हन हनीन नाका, ऐसे बिलक बिलक कर और मचल मचल कर रोने लगा जैसे किसी ऊंटनी का बच्चा मर जाए तो ऊंटनी रोती है, ऐसे रो रहा, ऐसे जारो कदार बिलक बिलक कर रो रहा। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन हैं, सिर्फ मुसलमानों के लिए रहमत नहीं। आका ने उसके रोने को समझा और महसूस किया, और ऐसे ही ये नहीं किया कि उसको फिकवा दे कि आवाज आ रही रोने की हटाओ, नहीं। फअताहू, आका उसके पास आए, फमसह यदहू अलैही, और आका ने अपना दस्त शफकत उसके ऊपर रखा और उससे कहा, उसने अपनी जुदाईगी की वजह, अपने रोने की वजह बयान की कि आका आप हमसे जुदा हो गए, मेरे रोने की वजह यह है, आप हट गए, आपकी जियारत, आपका कुर्ब, आपकी शफकत, आपसे हमारा ताल्लुक जो था वो कमजोर हो गया, इसलिए मैं रो रहा हूं बिलक बिलक कर। आका फरमाते हैं, बताओ जन्नत में तुम लहलहाते हुए हमेशा हमेश रहना चाहते हो, मैं तुम्हारे लिए दुआ कर दूं और तुम्हारे लिए इंतजाम कर दूं। वो कहता है ठीक। फिर आका जब ये वादा कर लेते हैं और उसके ऊपर हाथ फेरते हैं तब जाकर वो चुप होता है। और आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक रिवायत में फरमाते हैं, लौ लम अहतज़िलहु लहन इला यौमिल क़ियामा, अगर मैं अपना हाथ इसके ऊपर न रखता, अगर मैं इसको चुप न कराता तो ये कयामत तक ऐसे ही रोता रहता, ये ऐसे ही रोता रहे। ये है नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ताल्लुक की बात। आज भी मस्जिद नबवी में एक सुतून है जहां पर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस वहां जहां पे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुतबा देते थे, आज भी वो सुतून है और उस सुतून का नाम है उस्तवान हन्नाना, आज भी मौजूद अलामत के तौर पर, यहीं पर वो मामला पेश आया था। ये है वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिल आलमीन। हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ताल्लुक, मोहब्बत और आपकी रहमत से फैजियाब होने के लिए इंसान या हमारे हिसाब से जानदार होना जरूरी नहीं है। हर एक नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रहमत से फैजियाब हो रहा है और सुबह कयामत तक फैजियाब होता रहेगा। यह है वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिल आलमीन। इसीलिए हम अपने वतन के भाइयों से कहते हैं कि आप जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़िए, और जिन लोगों ने इंसाफ के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ी वो अपने अपने अंदाज में, अपने अपने अल्फाज में, जबाने चाहे कुछ हो, अल्फाज चाहे कुछ हो, लेकिन आप सबकी तहरीरें पढ़िए तो उन तहरीरों का मकसद ये होगा कि हो रश के सद आफ्ताब कोई, हो गैरते महताब कोई, हो रश के सद आफ्ताब कोई, हो गैरते महताब कोई, न ला सका है न ला सकेगा मेरे नबी का जवाब कोई, न ला सका है न ला सकेगा मेरे नबी का जवाब कोई। उस सफर सितारों का करने वालों सुकून की खातिर तड़प रहे हैं, सफर सितारों का करने वाले सुकून की खातिर तड़प रहे हैं, अब उनके कुल कालिजों को दे दे नबी का बख्शा निसाब कोई, अब उनके कुल कालिजों को दे दे नबी का बख्शा निसाब कोई। सच्ची बात यह है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रहमत के दामन में जब आ जाएंगे तो हर एक ये महसूस करेगा कि इससे बेहतर कोई जाए पनाह नहीं। आपको मालूम है मैं इंसानों की बात नहीं, मैंने तो मिसाल में पेश किया बेजान चीज की, एक छोटी सी मिसाल और मेरे जहन में आई, अंदाजा कीजिए नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बद्र के मैदान में तशरीफ ले गए, तफसील में नहीं जाऊंगा, बद्र के मैदान में तशरीफ ले गए। आपने बहुत सी मरतबा सुना होगा, कुरान में पढ़िए, तफसीरों में पढ़िए, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और सहाबा जिस जगह पर जाके ठहरे वो जगह मैदान जंग के लिहाज से अच्छी नहीं थी, और जहां पर पहले से कुफार आके ठहरे थे उन्होंने अपने हिसाब से बेहतरीन जंग की जगह मुंतखब की थी। सहाबा जहां पर हैं वहां पर तरह तरह की परेशानियां,
उन परेशानियों में से एक परेशानी ये भी थी कि पानी का कोई इंतजाम नहीं था, पूरा सहरा आसपास रेत ही रेत, पानी का कोई इंतजाम नहीं। अब वो सहरा हमारे और आपके एतबार से बेजान है कि नहीं है? रेत के जर्रात बेजान, लेकिन सहाबा और नबी की ये हालत देखकर, ये प्यास देखकर वो सहरा बेताब हो गया और बेचैन हो गया कि रहमतुल्लिल आलमीन तशरीफ लाए हैं, मुकद्दस जमात सहाबा की आई है और मेरे पास पानी नहीं है पिलाने के लिए। हालांकि मेरे पास से तो तूफान नूह गुजरा था, अगर मुझे पता होता तो मैं कुछ पानी जमा कर रखता और इन मुकद्दस मेहमानों को पिला देता। सहरा ने इस अंदाज से अपने जज्बात का इजहार किया। हफीज मेरठी रहमतुल्लाह ताला अलैह शाहनामा इस्लाम में उन्होंने इस पूरे वाकये को नज्म किया है और सहरा ने जो दुआ की है पूरी तफसीली नज्म है। चंद अशार मैं आपको सुनाऊं जिससे आपको समझ में आएगा कि सहरा ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और सहाबा के मकाम और मर्तबे को पहचान कर और पानी न होने पर किस तरह अल्लाह से दुआ की। हफीज कहते हैं ये तिश्ना लब जमात यहां पर रुक गई आकर, ये तिश्ना लब जमात यहां पर रुक गई आकर, दुआ की दामने सहरा ने दोनों हाथ फैलाकर, दुआ की दामने सहरा ने दोनों हाथ फैलाकर कि ऐ सहरा को आतिशनाक चेहरा बख्शने वाले, ऐ सहरा को आतिशनाक चेहरा बख्शने वाले, रुखे खुर्शीद को किरणों का सेहरा बख्शने वाले, असल के दिन से अब तक भाड़ में भूनता रहा हूं मैं, सदाए रा दोबारा दूर से सुनता रहा हूं मैं, खबर क्या थी इलाही एक दिन ऐसा भी आएगा, खबर क्या थी इलाही एक दिन ऐसा भी आएगा कि तेरा साकिये कौसर यहां तशरीफ लाएगा, खबर क्या थी इलाही एक दिन ऐसा भी आएगा कि तेरा साकिये कौसर यहां तशरीफ लाएगा, खबर होती, खबर होती तो मैं शबनम के कतरे जमा कर रखता, खबर होती तो मैं शबनम के कतरे जमा कर रखता, छुपाकर एक गोशे में मुसफ़ा हौज भर रखता, वो पानी इन मुकद्दस मेहमानों को पिला देता, वो पानी इन मुकद्दस मेहमानों को पिला देता, मैं अपनी तिश्नगी दीदारे हजरत से बुझा लेता, मैं अपनी तिश्नगी दीदारे हजरत से बुझा लेता, इलाही अगर अब मेरे दामन से हवाए गर्म आएगी, अगर अब मेरे दामन से हवाए गर्म आएगी तो मुझको रहमतुल्लिल आलमी से शर्म आएगी, अगर अब मेरे दामन से हवाए गर्म आएगी तो मुझको रहमतुल्लिल आलमी से शर्म आएगी। जलीलुशान मेहमानों का सदका मेहरबानी कर, अता बहरे वजू इनके लिए थोड़ा सा पानी कर, अता बहरे वजू इनके लिए थोड़ा सा पानी कर, इलाही अबरे बारा भेज दे, अबरे बारा भेज दे या रब, अबरे बारा भेज दे या रब। जब सहरा ने दुआ की तो अल्लाह ने आसमान से पानी बरसाया, वयुनज्जिलु अलैकुम मिनस समा, अल्लाह ने आसमान से पानी बरसाया। और फिर जंग की जो जगह सहाबा के लिए परेशानी की थी वो जगह बदल गई और वो जगह उनके लिए राहत वाली हो गई। मेरे अजीजों मेरे भाइयों ये है नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा। आज लोग हिस्का कर रहे हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी को समझ रहे हैं कि बड़ा तीर मार लिया। अल्लाह की कसम जिस दिन मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत को सही तौर पर समझने की कोशिश करेंगे हमेशा हमेशा रोते रहेंगे अपनी इस गलती पर। आपको पता है मामला क्या है? मामला तो ये है नबी की आजमत और नबी के मकाम का कि एक शख्स गुजरा है बू अली सीना, नाम याद रहेगा बू अली सीना। अभी आप जाइएगा गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, यूट्यूब पे सर्च कर लीजिएगा, हिकमत का बाप है बाप, मेडिसिन का दादा कह लीजिए, फलकियात जोग्राफिया साइंस इन सब चीजों का इमाम है बू अली सीना।
बाकायदा यूरोप की यूनिवर्सिटियों में बू अली सीना के फलसफे को और उसकी तिब को सबकन सबकन पढ़ाया जाता है। दुनिया के बड़े बड़े फलासफरों, बड़े बड़े डॉक्टरों और बड़े बड़े साइंसदानों की गर्दनें झुकी हुई है बू अली सीना के आगे। बहुत बड़ा इमाम बू अली सीना का एक बहुत करीबी शागिर्द था, उसने बू अली सीना से कहा, हजरत आप इतने माहिर और इतने जय्यद आलिम हैं और दुनिया आपके इल्म और फन की इतनी कदरदान है कि अगर आप नबुव्वत का दावा कर दें तो लोग आपको नबी मान लेंगे। अरे बात समझ रहे हैं कि नहीं, बहुत बड़ी शख्सियत, डंके बज रहे थे उसके। उसका बहुत करीबी शागिर्द कहता है कि अगर आप नबुव्वत का दावा कर दें तो लोग आपको नबी मान लेंगे। बू अली सीना ने बात सुनी और दरगुजर कर दी, कोई जवाब नहीं दिया। कुछ महीनों के बाद बू अली सीना को दमिश्क का शाम के इलाके का सफर पेश आया। शाम गए, शाम में यूं ही उस इलाके में ठंडक होती है और वो जमाना जिस वक्त सफर हुआ शदीद ठंडक का दमन, सर्दी अपने शबाब पर थी। बू अली सीना और इनके ये शागिर जिन्होंने मशवरा दिया था कि आप नबुव्वत का दावा करें तो लोग आपको नबी मान लेंगे, साथ में करीबी शागिर, दोनों एक घर में ठहरे। जब तहज्जुद का वक्त हुआ, कड़ाके की सर्दी और तहज्जुद का वक्त, तो बू अली सीना ने अपने शागिर से कहा, बेटा उठो, मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ना चाहता हूँ, थोड़ा पानी गर्म कर दो, थोड़ा सा पानी गर्म कर दो। तो शागिर्द कहता है, हजरत इस कदर शदीद ठंडक है और फिर आप बूढ़े हैं, मजीद ये कि आप सफर में हैं, इतने असबाब जमा हैं, तहज्जुद की नमाज अगर आज आप नहीं पढ़ेंगे तो कोई गुनाह नहीं होगा, कौन सा पहाड़ टूट जाएगा। मसला सही बताया कि नहीं बताया? हजरत ठंडक भी बहुत हो रही है, आप बहुत बूढ़े भी हैं, सफर भी है, आज तहज्जुद की नमाज ना पढ़िए, क्यों ये मशक्कत बर्दाश्त कर रहे हैं। बू अली सीना ने सुना और चुप खामोश। एक घंटा डेढ़ घंटा जब गुजरा तो फजर का वक्त हुआ, और जैसे ही फजर का वक्त हुआ दमिश्क की जामा मस्जिद के मीनारे से, उस वक्त माइक तो थे नहीं, ऊंचा बहुत मीनारा, बुलंद जगह बनाई जाती थी अजान देने के लिए, उस बुलंद जगह से अजान की आवाज आई, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अब फजर तो फर्ज है, बू अली सीना भी उठ गया, शागिर भी उठ गया। फजर की नमाज जब हो गई तो बू अली सीना ने कहा, बेटे तुमने कुछ महीने पहले कहा था कि अगर आप नबुव्वत का दावा करें तो लोग आपको नबी मान लेंगे, कहा था? कहा जी बिल्कुल कहा था। कहा अगर मैं नबी हूंगा, अगर मैं नबुव्वत का दावा करूं तो मेरे सिद्दीक अकबर तुम ही तो होगे। मेरे सिद्दीक कौन होगे? तुम होगे, सबसे करीबी शागिर तुम, और तुम्हारा हाल ये है कि मैंने तुमसे वुजू के लिए पानी के लिए कहा तो तुमने कहा ठंडक हो रही और आप बूढ़े हैं और सफर में, तो वुजू क्या करोगे, क्या करोगे तहज्जुद की नमाज पढ़ के? अरे नबी ऐसा नहीं होता, नबी तो ये है कि 600 साल, उस वक्त 600 साल का अरसा गुजर गया और जैसे ही फजर का वक्त हुआ वो बूढ़ा मुअज्जिन कई मंजिलों ऊपर चढ़कर कह रहा, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, और कौम बेदार होकर मस्जिद आ रही है, ठंडक की परवाह नहीं है, नींद की परवाह नहीं है, नबी ऐसे होते, ये मोहब्बत होती, कहीं ऐसा नबी होता है। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन से लेकर आज तक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर आपके तकद्दस, आपकी मामूली मामूली बातों पर अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले, अपनी ख्वाहिशात का नजराना पेश करने वाले हर दौर में रहे हैं और सुबह कयामत तक रहेंगे। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, हमें चाहिए कि हम हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत को समझें और समझकर उस पर अमल करें। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत
समझने और सीरत पर अमल करने के लिए सबसे मुस्तनद और सबसे बड़ा जरिया और सहारा है सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन और सीरत सहाबा। इसीलिए जलसे सीरतुन नबी और सीरत सहाबा जोड़कर उनवान रखा जाता है कि नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल करना है, लेकिन नबी की सीरत और नबी की सुन्नत पर अमल करने का अंदाज कैसा होगा, तरीका कैसा होगा, किस तरह से नबी ये पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानी जाए, इसके लिए नमूना और मिसाल है सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि अजमईन। ऐसे ही नहीं है, अभी आपने बहुत कुछ नात में सुना, तकरीर में सुना, सुना कि नहीं सुना, ये सब बातें ये अमल हमें नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर सीरत पर अमल करने का मामला सहाबे किराम से मिले। सहाबा को अगर छोड़ देंगे एक कदम आगे नहीं बढ़ पाए। मिसाल के तौर पर नमाज, नमाजी को ले लीजिए, सबसे अहम इबादत, नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नमाज हमें पढ़ना है। नबी ने फरमाया सल्लू कमा रअयतुमुनी उसल्ली, तुम नमाज पढ़ो जैसे मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। अब बताइए हमने देखा नबी को नमाज पढ़ते हुए, कैसे पढ़ेंगे हम? अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं अला उसल्ली बिकुम सलात रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आओ मैं तुम्हें बताऊं, मैं तुम्हें सिखाऊं नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कैसे नमाज पढ़ा करते थे। सबसे अव्वलीन जरिया जिन्होंने नबी को नमाज पढ़ते देखा, सबसे पहला जरिया सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि अजमईन। सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि अजमईन के बगैर एक कदम चलना मुमकिन ही नहीं। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु नाम आ गया, नमाज अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने हमें बताई। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एक मौके पर सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ में शदीद प्यास लगी है, पानी का कोई इंतजाम नहीं, जंगल में अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु अपनी बकरियां चरा रहे। सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं एक बकरी हमें दे दो, इसका दूध पियेंगे, पैसे ले लो इसके इवज में। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु जवाब देते हैं ये बकरियां मेरी नहीं हैं, इन बकरियों को मैं तुम्हें नहीं दे सकता, ये मेरे मालिक की हैं। अमानतदारी का इजहार किया। हजरत नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इससे बहुत खुश हुए। अभी अब्दुल्लाह इब्न मसूद मुसलमान नहीं हुए, बहुत खुश हुए, बहुत मुतासिर हुए। नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक अकबर को भेजा, चुनांचे सिद्दीक अकबर आए और कहा ये बताओ तुम्हारी इतनी बकरियों में कोई ऐसी बकरी भी है जो दूध न देती हो? कहा हाँ है। कहा वो बकरी दो। वो बकरी अब मिल जाती है, नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस पर अपना दस्ते शफ़क़त फेरते। मेरे आका के हाथ में अल्लाह ने एक तासीर रखी थी, जैसे ही नबी का हाथ उस बकरी के थन पर पड़ता है जो दूध नहीं देती थी, अब उसके थन दूध से लबरेज हो गए। अब सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु अलग ले गए उस बकरी को और दूध दुआ, हजरत नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी पिया, सिद्दीक अकबर ने भी पिया और अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने भी पिया। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला इस मंजर को देखकर कहते हैं कि मैं भी उस दीन को सीखना चाहता हूँ जो ये दीन सिखा रहे हैं। नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और ख्वाहिश का इजहार करते हैं। नबी हाथ फेरते हैं सर पर और बड़ी अजीब बात फरमाते हैं, ये सहाबा हैं, इनसे हमें दीन मिला है। नबी फरमाते हैं इन्नका गुलामुन मुअल्लमुन, तुम तो सीखे सिखाए बच्चे हो, छोटे सी उम्र थी, तुम तो अमानत के आला मेयार पर पहुंचे हुए हो, तुम्हें सिखाने की जरूरत नहीं। इन्नका गुलामुन मुअल्लमुन, तुम तो सीखे सिखाए बच्चे हो, तुम बड़े समझदार बच्चे हो। और ये अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु हैं बच्चे जिन्होंने कुरान अभी हिफ्ज किया और आपके सामने दस्तार बंदी हुई। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु वो खुश नसीब सहाबी हैं। अल्लाह सहाबा की अजमत हमारे दिलों में पैदा फरमाए और खास तौर से फकीह वक्त अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु की अजमत हमारे दिलों में पैदा फरमाए। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद वो सहाबी हैं जिन्होंने 70 सूरतें,
जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बराह रास्त सीखी। इस एतबार से कोई भी उनके हमसर नहीं। 70 सूरतें बराह रास्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखी हैं अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला ने। ये वो सहाबी हैं कि नबी ने इनसे खुसूसी तौर पर ये कहा था, इज़्नुका अलैया अन तरफा अल-हिजाब व अन तस्मा सुवादी हत्ता अनहाका। ए अब्दुल्ला, तुम्हें ये खुसूसी इजाजत है, तुम्हें ये खुसूसी परमिशन है कि तुम मेरे घर में बगैर इजाजत लिए आ जाओ और जो चाहो मेरी बात सुनो, तुम मेरे राज सुन सकते हो। तुम मेरी राज हो, तुमसे कोई राज नहीं। चुनांचे हजरत अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह तआला ने, जो खुद बहुत बड़े फकीह थे, यमन से आए थे, वो कहते हैं बहुत अरसे तक के मैं मदीने में रहा तो मैं यही समझता रहा कि अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला ने का अहले बैत से ताल्लुक है, ये नबी के घराने के एक फर्द है। ये मकाम मिला अब्दुल्ला इब्ने मसूद को। इनसे बहुत से हमारे मसाइल इनसे जाकर मिलते हैं। अब्दुल्ला इब्ने मसूद वो सहाबी के नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला तुम मुझे कुरान सिखाओ, कुछ कुरान सिखाओ, सुनाओ, कुछ कुरान सुनाओ। अब्दुल्ला इब्ने मसूद बड़े हैरान होते हैं और हैरान होकर कहते हैं, अक्रऊ अलैकल कुरान, अक्रऊ अलैकल कुरान व उन्ज़िला अलैक, मैं आपको कुरान सुनाऊं, मैं आप पर कुरान पढ़ूं, जबकि कुरान आप पर नाजिल हुआ, कुरान तो आप पर उतरा, मैं क्या आपको कुरान सुनाऊंगा। नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते, नहीं अब्दुल्ला इब्ने मसूद, तुम सुनाओ मुझे कुरान। और नबी कुरान सुनते हैं और सुनकर फरमाते हैं कि जो शख्स ये चाहता है कि ऐसा कुरान पढ़े जैसा तरोताजा कुरान अल्लाह ने उतारा, मन अहब अन यक्रा अल कुरान गस्तन कमा उन्ज़िला, जो शख्स ये चाहता है कि ऐसा कुरान पढ़े तरोताजा जैसे कुरान नाजिल हुआ, फल यक्रा क़िराअत इब्ने उम्मे अब्दिन, तो उसको चाहिए कि वो अब्दुल्ला इब्ने मसूद के जैसे कुरान को पढ़े। ये मकाम मिला। मेरा कमाल शेर तो बस इतना है जिगर, मेरा कमाल शेर तो बस इतना है जिगर, वो मुझ पे छा गए, मैं जमाने पे छा गया। हम इन सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन से मोहब्बत, अजमत, अकीदत और ताल्लुक रखते हैं ताकि हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत सही मिल जाए। जो इनसे कट गए, फिर उनको न कुरान मिला, न सुन्नत मिली, न शरीयत मिली, कुछ नहीं मिला। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, उनकी किस्मत में आया तो सहाबा की मुखालिफत आई, अजवाज मुतहरात की शान में गुस्ताखी आई। अभी आपने हमारे भाई ताबिश रेहान साहब से आपने सुना अम्मी आयशा की के बारे में, जो जो पढ़ते जा रहे थे नबी के फरामीन जहन में आते जा रहे थे, सारे के सारे अशार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन का निचोड़ हैं, जिनसे उन्होंने अस्हाबे किराम, अज़वाजे मुतहरात, अहले बैत से अकीदत, मोहब्बत, ताल्लुक का जो नबी ने दर्स और पैगाम दिया, उन्हीं पैगामात को अशार में सुना रहे। मामूली बात है, आज गुस्ताखियां हो रही हैं अम्मी आयशा के नाम पर। अम्मी आयशा के, अल्लाह ने कुरान में फरमाया था, यरिज़ुकुमुल्लाहु अन तऊदू लिमिस्लिही अबदा इन कुंतुम मोमिनीन, अल्लाह तुम्हें नसीहत कर रहा है कि अगर तुम ईमान वाले होगे तो आइंदा आयशा की शान में गुस्ताखी नहीं करोगे। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा और दूसरी एक माँ, मुख्तलिफ हदीसों में तस्किरा आता है कि उनको ये नसीहत की थी कि देखो, ला तुदीनी फी आयशा, आयशा के बारे में मुझे तकलीफ ना देना, आयशा के बारे में कोई बात ना कहना। और बड़ी अजीब बात नबी ने फरमाई थी कि मा नज़ल अल वहयु अलैया वा अना फी लिहाफ इमरातिन मिन कुन्ना गैरहा,
अल्लाह अपने मुकद्दस फरिश्ते, फरिश्तों के सरदार जिब्रील अमीन को कुरान मजीद की आयात देकर उस वक्त नहीं भेजता है जब मैं तुम में से किसी के साथ बिस्तर में होता हूँ। ये एजाज, ये मकाम, ये रुतबा अगर किसी को हासिल है, किसी के बिस्तर को अल्लाह ने ये इज्जत दी है कि मैं उसके बिस्तर में होता हूँ और अल्लाह फरिश्ते के जरिए से कुरान भेजता है, तो ये सिर्फ और सिर्फ अम्मी आयशा, ये आयशा का मकाम। मामूली चीजें मिली हमें कुरान, नबी की तालीमात सब सहाबे किराम और अज़वाज मुतहरात से मिली। आज हम ठाट से, ठंडक लग रही है, महसूस हो रहा है कि अगर वुजू करेंगे, पानी इस्तेमाल करेंगे, बीमार पड़ जाएंगे, या किसी ऐसी जगह पर हैं जहां पर पानी नहीं मिल रहा है, क्या करते, तयम्मुम करते कि नहीं करते? बाज लोग तो हर वक्त तयम्मुम किया करते हैं। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, फइल्लम तजिदू मान फतयम्ममु सईदन तय्यिबा, अगर पानी ना पाओ तो पाकीजा साफ मिट्टी से तयम्मुम कर लो। ये तयम्मुम किससे मिला हमें? अरे कहां से मिला? आपको मालूम है अगर इस तरह के वाकयात, इस तरह की बातें बयान की जाए, रात गुजर जाए, ये सहाबे इकराम अज़वाजे मुतहरात अहले बैत की बरकतें। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा नबी ये पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ सफर में, ग़ज़वा बरू मुस्तलिक का मौका है, वापसी हो रही है, एक मकाम आया, उस मकाम पर हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी ये पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, प्यारे आका, मेरा हार खो गया, मेरा हार खो गया है। आका फरमाते तलाश करो। सहाबे इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन हार को तलाश कर रहे हैं और हार मिल नहीं रहा है, ढूंढा जा रहा है। अम्मी आयशा के हार की बात है, नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, सहाबा जी जान से जुटे हुए तलाश में, लेकिन अल्लाह की हिकमत कुछ और ही है, अल्लाह की मसलहत कुछ और ही है, वो हार मिल ही नहीं रहा है। धीरे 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 करके सुबह हो गई, और फिर सुबह होने के बाद ऐसी सुबह हो गई कि फजर का वक्त खत्म होने के करीब हो गया। सब लोग जो ढूंढ रहे थे रुक गए और सिद्दीक अकबर के पास चुपके चुपके गए और दबी दबी जुबान में शिकवा किया कि आज नमाज छूट सकती है तुम्हारी बेटी की वजह से, क्योंकि वहां पर पानी का कोई इंतजाम नहीं था, अगर नमाज कोई पढ़े भी तो वजू कैसे करे, वुजू कैसे करे? वुजू का हुक्म है, इज़ा कुमतुम इलस्सलात फ़ग़सिलू वुजूहकुम वाईदियकुम इलल मराफ़िक़ वामसहू बिरूसिकुम वअर्जुलकुम इलल काबैन। नमाज का इरादा हो और बेवुजू हो तो वुजू करो, वुजू करके नमाज पढ़ो। सहाबा ये हुक्म जानते हैं, वुजू के लिए पानी नहीं है, फज्र की नमाज का वक्त निकल जाएगा। दबी दबी जबान से सिद्दीक अकबर से शिकवा हो रहा है। सिद्दीक अकबर बाप हजरत आयशा के पास आए, नबी ये पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अम्मी आयशा की गोद में सर रखे हुए आराम फरमा रहे, आंखें बंद हैं। नबी सोते थे तो आंखें बंद, दिल बेदार रहता था, नबी का सोने से वुजू नहीं टूटता था। आका फरमाते, अय्युकुम मिसली युत्इमुनी रब्बी व यस्कीनी, तुम में से कौन है जो मेरी तरह है, मुझे मेरा रब खिलाता और मेरा रब पिलाता है। तनाम आईनाया व ला यनामु कल्बी, मेरी आंख सोती है, मेरा दिल नहीं सोता। नबी आराम फरमा रहे, सिद्दीका आयशा की गोद में सर रखे हुए। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु आते हैं, अब जोर जोर से तो कुछ कह नहीं सकते, नबी की नींद में खलल पड़ जाएगा। अम्मी कहती फातबनी, लेकिन सिद्दीक अकबर मुझे धीरे धीरे मलामत कर रहे हैं, तुम्हारी वजह से आज नमाजें कदा हो जाएं। और कहते हैं बहुत जोर से मुझे कुछ चुभोया, तकलीफ बहुत हुई, लेकिन बर्दाश्त करने के अलावा कोई चारा नहीं था, आंखों से आंसू भी रोके रखे और अपने जिस्म को कोई हरकत नहीं दी कि कहीं मेरे आका, मेरे मौला हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नींद में खलल ना पड़ जाए, इसलिए उस तकलीफ को बर्दाश्त किया। लेकिन जरा ही देर गुजरी कि आका बेदार हो गए। अब आका के सामने मसला आया कि फजर की नमाज कजा हो जाएगी, यहां पर पानी नहीं है, वुजू किया जाए।
अभी आका ने कोई फैसला नहीं किया, अल्लाह ने कुरान की यही आयत का टुकड़ा नाजिल किया, फइल्लम तजिदू माअन फतयम्ममू सईदन तय्यिबा, अगर पानी न मिले या पानी के इस्तेमाल पर कुदरत न हो तो तुम तयम्मुम कर लो पाक मिट्टी से। और फिर सहाबा ने तयम्मुम करके नबी के साथ नमाज पढ़ी, और नमाज हो गई तयम्मुम के साथ, तो फिर उसी ऊंट जिस पर हजरत आयशा सवार थी उसी ऊंट के नीचे वो हार मिल गया। वो हार गुम हुआ ही इसी मकसद से था कि सहाबा इकराम को और फिर सहाबा के वास्ते से कयामत तक आने वाली उम्मत को अल्लाह तयम्मुम की बरकत अता फरमा दे कि अगर पानी न मिले तो क्या करोगे। तयम्मुम की ये बरकत और तयम्मुम की ये नेमत मिली है हमें अम्मी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के वास्ते और वसीले से। यही वजह है कि हजरत उसैद इब्ने हुज़ैर रजी अल्लाह ताला अन्हु जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक बहुत कीमती सहाबी है, वो तमाम सहाबा की तर्जुमानी करते हुए आगे आकर कहते हैं माहिया बिअव्वली बरकतिकुम बिअव्वली बरकतिकुम या आला अबी बकर, ए अबू बकर के घर वालों ये तुम्हारी पहली बरकत नहीं है जिसका हमने मुशाहिदा किया, हम तो तुम्हारी बरकतों से हर सुबह और शाम मुस्तफीद हुआ करते। ये है हमारी माँ आयशा, ये है आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा। मेरे अजीजों मेरे भाइयों, जिसके दिल में जरा सी भी ईमानी गैरत होगी, जिसके दिल में जरा सा भी नबी से ताल्लुक होगा और जिसके दिल में जरा सा भी शर्म और हया और पास और लिहाज होगा, वो कभी भी हजरत आयशा के एहसान से बरी हो ही नहीं सकती। नबी से मोहब्बत हो और आयशा से मोहब्बत ना हो ये हो ही नहीं सकती, ये हो ही नहीं सकता। नबी ने कदम कदम पर इस बात का लिहाज रखा, इस बात को बताया कि अगर अम्मी आयशा से मोहब्बत नहीं है, अम्मी आयशा से ताल्लुक नहीं है, तो उसका कोई नबी से ताल्लुक नहीं। अगर वो ताल्लुक का इजहार कर रहा है तो वो झूठा और मक्का। एक साहब हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए बेहतरीन किस्म का सालन पकाया, शानदार सालन, और आकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया चलिए आपकी दावत। हजरत आयशा बगल में, आका फरमाते वहाजी ही, इनकी भी दावत है कि नहीं है, आयशा को भी ले चलूं? तो वो सादा मिजाज शख्स थे, कहते ला नहीं, सिर्फ आपकी दावत, तकल्लुफात कुछ नहीं, आपकी दावत, आप चलिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ला मैं भी नहीं जाऊंगा, तुम आयशा को मना करो मैं भी नहीं जाऊंगा, जाओ तुम्हारा सालन तुम सलामत रहे, जाओ खाओ पियो। कुछ दिनों के बाद फिर इंतजाम करते हैं और फिर आते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहते हैं आज बहुत शानदार सालन पकाया है, आपको गोश्त पसंद है चलिए। आका फरमाते वहाजी, इनको भी ले चलूं? वो कहते नहीं, फिर चले जाते। आका फरमाते मैं नहीं जाऊंगा। तीसरी मरतबा फिर आते हैं और आकर अर्ज करते हैं कि आपकी दावत है चलिए। आका पूछते हैं इनको ले चलूं? तो इस मरतबा कहते हैं जी ले चलिए। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रिवायात के अल्फाज हैं, झूमते हुए और आयशा को साथ लेकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके यहाँ तशरीफ ले गए और दोनों ने बड़े शौक से और बड़ी अपनाइयत से वो खाना तनावुल किया। आप ये बताइए कि हमारी अगर कोई दावत करे कि आपकी दावत है, हम कभी कहें कि हमारे बेटे की भी करो, या हम कभी कहें कि हमारी बीवी की भी करो? अरे कोई कहेगा? नबी ने ये क्यों कहा? एक मरतबा नहीं, दो मरतबा नहीं, तीन मरतबा, जब तक के ले नहीं गए, आयशा को तनहा गए नहीं, क्या वजह? हजरत मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि वो जो साहब आए थे उनके दिल में किसी वजह से हजरत आयशा की वो अजमत नहीं थी जो नबी पैदा करना चाहते थे, इसलिए नबी ये अंदाज इख्तियार कर रहे थे कि ये अगर आयशा की दावत कर देंगे तो फिर इनके दिल साफ हो जाएगा और मैं आयशा को जब लेकर जाऊंगा तो इनके घर में अजमत और बरकतें ज्यादा हो जाएंगी। ये मतलब मेरे अजीजों मेरे भाइयों, कदम कदम पर हमारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये तालीमात हमारे और आपके लिए और कयामत तक आने वाले मुसलमानों के लिए फरमाई, समझ में आ जाए ताकि। इसलिए मेरे अजीजों मेरे भाइयों, हमको चाहिए कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत सुन्नत
और नबी के तरीके को सहाबा के तरीके और सहाबा के अमल से समझें। जब ये मिजाज बन जाएगा तो बहुत सी बिदात, बहुत सी खुराफात, बहुत सी मनमानी बातें जो सुन्नत और सीरत के नाम पर और नबी की तालीमात को समझकर और नबी की मोहब्बत के नाम पर आ गई हैं, इंशाअल्लाह उनसे हमारी दूरी हो। हमें ये देखना है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने इस मामले में और इस अमल में क्या रवैया इख्तियार किया। जिस दिन ये मिजाज बन जाएगा उस दिन इंशाअल्लाह हम सही मुसलमान हो जाएंगे। एक मिसाल आखिरी में बताकर बात खत्म करूं, किस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से के दीन और पूरी शरीयत हमें सहाबा से मिली और सहाबा को अलग कर दिया जाए तो हमारे पास कुछ नहीं रहेगा। एक छोटी सी मिसाल, अभी वुजू का जिक्र आया, बहुत सी मिसालें बहुत सी बातें लेकिन वुजू का जिक्र आया। ये वुजू हमें कैसे मिला? ये वुजू सैयदना उस्मान इब्ने अफ्फान रजी अल्लाह ताला अनु जमा करते हैं लोगों को और बुलाकर कहते हैं कि देखो, एक एक अमल करके दिखाते हैं और फिर फरमाते हैं कि रअईतु नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यतवज्जू नहव वुजूई हादा, जैसे मैंने तुम्हें वुजू करके दिखाया, एक एक अमल करके दिखाया, मेरे आका मेरे मौला इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इसी तरह वुजू फरमाया करते थे। अब आप बताइए, अगर हजरत उस्मान को बीच से निकाल दिया जाए और दिल में हजरत उस्मान का से बदगुमानी हो जाए, ये वुजू हमें मिलेगा? ये वुजू का तरीका हमें समझ में आएगा? हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला ने शुरू से लेकर आखिर तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान में तो अल्लाह ने फरमा दिया कि देखो वुजू के फर्ज ये कि चेहरा धोना है और हाथ धोना है और मसा करना और पैर धोना है, लेकिन क्या तरतीब होगी, कई मरतबा धोया जाएगा, किसको पहले और बीच में और क्या क्या सुन्नतें, ये सारी बातें नबी ने सहाबा को सिखाई और सहाबा के वास्ते से खास तौर से सैयदना उस्मान बिन अफ्फान रजी अल्लाह तआला अन्हु के वास्ते से भी मिली कि नहीं मिली। इसीलिए कहने वाले ने कहा कि उस्मान बिन अफ्फान से बुग्ज रखोगे कभी ईमान वाले नहीं हो सकते, कभी हो ही नहीं सकते। कहने वाले ने कहा ना, एक बार नामे हजरते उस्मान लीजिए, एक बार नामे हजरते उस्मान लीजिए और चेहरे मुनाफिकीन के पहचान लीजिए, चेहरे मुनाफिकीन के पहचान लीजिए, एक बार नामे हजरते उस्मान लीजिए और चेहरे मुनाफिकीन के पहचान लीजिए। बिल्कुल सच्ची बात, हजरत उस्मान बिन अफ्फान रजी अल्लाह ताला अनु से बदगुमानी हो और वुजू मिल जाए और दीन मिल जाए और शरीयत मिल जाए, वो इस उम्मत के मोहसिन हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अमन के अफो दरगुजर के पैकर थे, लेकिन जब मालूम हुआ कि उस्मान बिन अफ्फान शहीद हो गए, सहाबा से बैत ली कि हम सब जान दे देंगे लेकिन उस्मान का किसास और उस्मान का बदला लेंगे। ये ऐसे ही नहीं है, ये मकाम ऐसे ही नहीं मिला। अम्मी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला ना बयान कर रही है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे, आराम से लेटे हुए और कुछ हिस्सा आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पैर का खुला हुआ है, लुंगी कुछ ऊपर है। सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अनु इजाजत लेते हैं आने की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाजत दे रहे हैं, आ जाओ। नबी ये पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठ गए और बातचीत हुई। इतने में उमर रजी अल्लाह ताला अनु आए, इजाजत चाहिए, नबी ने इजाजत दी। नबी आराम से लेटे हुए हैं और दोनों नबी के वजीर, नबी के साथी, नबी के ससुर, कब्र के, हश्र के, सफर के, सब तरीके के साथी दोनों बैठे बात कर रहे हैं, नबी लेटे। इतने में अम्मी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला ना फरमाती, मशहूर हदीस है, मैं तो सिर्फ जहन ताजा कर रहा हूं, अम्मी फरमाती कि उस्मान बिन अफ्फान ने इजाजत चाही। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि आका बैठ गए, फजलसा वसव्वा सियाबा, आका उठकर बैठ गए और अपने कपड़े आका ने दुरुस्त किए और फिर इजाजत दी। अब उस्मान रजी अल्लाह ताला अनु आए, बातचीत हुई, जब मजलिस बर्खास्त हो गई तो अम्मी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा नबी की मुशीरा भी हैं, नबी की महबूबा भी हैं, कहती है आका
ये आपने क्या किया? अबू बकर आए आप लेटे रहे, उमर आए आप लेटे रहे, लेकिन उस्मान ने जब इजाजत दी तो जलसता वो सवई तियाबा, आप उठकर बैठ गए और आपने अपने कपड़े दुरुस्त किए। उस्मान को ये अहमियत क्यों? आका फरमाते बड़ी अजीब बात, बड़ी अजीब बात फरमाते आका, अला अस्तहयी मिन रजुलिन तस्तहयी मिनहुल मलाइका, क्या मैं उससे शर्म न करूं, क्या मैं उस शख्स से शर्म न करूं जिससे फरिश्ते शर्माते हैं, क्या मैं उससे हया न करूं जिससे फरिश्ते हया करते हैं। हजरत उस्मान की हया का ये तकाजा है कि जब वो आए तो मैं संभल कर बैठूं। नबी ने इतना लिहाज किया, थी हया को भी हया उस बा हया के नाम से। देखकर उस्मान को ढकली पिंडलियां सरकार ने, देखकर उस्मान को ढकली पिंडलियां सरकार ने, थी हया को भी हया उस बा हया के नाम से। मेरे अजीजों मेरे भाइयों, यह है उस्मान की सीरत। इसलिए कहने वाले ने कहा, गर शर्म हया पर कोई दीवान लिखेगा, गर शर्म हया पर कोई दीवान लिखेगा, है मुझको यकीन सीरत उस्मान लिखेगा, है मुझको यकीन सीरत उस्मान लिखेगा। आज के इस बेहयाई के दौर में, सुन्नत के तर्क के दौर में, हजरत उस्मान बिन अफ्फान रजी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत, उनका किरदार हमारे लिए मशाले राह है। अल्लाह तबारक व ताला हमें जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा से सच्ची अकीदत सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।